ਨਸ਼ਿਆ ਵਿਰੁੱਧ ਚੱਲ ਰਹੀ ਜੰਗ ਵਿੱਚ ਜਲੰਧਰ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵੱਡੀ ਕਾਮਯਾਬੀ ਹਾਸਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜਲੰਧਰ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਪਿਛਲੇ ਹਫਤੇ ਤਿੰਨ ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰਕੇ 48 ਕਿਲੋ ਹੈਰੋਇਨ ਬਰਾਮਦ ਕਰਕੇ ਰੈਕਡ ਦਾ ਪਰਦਾਫਾਸ਼ ਕੀਤਾ ਸੀ ਜਲੰਧਰ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਮਾਮਲੇ ਦੀ ਅਗਲੇਰੀ ਜਾਂਚ ਕਰਦਿਆਂ ਦੋ ਲਗਜ਼ਰੀ ਗੱਡੀਆਂ ਅਤੇ ਇੱਕ ਟਰੱਕ ਸਮੇਤ ਲੱਖਾਂ ਰੁਪਏ ਦੀ ਡਰੱਗ ਮਨੀ ਅਤੇ 48 ਕਿਲੋਗ੍ਰam ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ 500 ਗ੍ਰਾਮ ਹੋਰ ਹੈਰੋਇਨ ਬਰਾਮਦ ਕਰਕੇ 13 ਮੁਲਜ਼ਮਾਂ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤਾ ਹੈ ਮੁਲਜ਼ਮਾਂ ਦੀ ਪਛਾਣ ਪਰਮਿੰਦਰ ਕੌਰ ਉਰਫ ਰਾਣੀ ਸੁਰਗੀ ਸੋਢੀ ਰਾਮ ਪਿੰਡ ਲਖਪੁਰ ਪੰਗਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਨਵ ਦਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਅਮਰਜੀਤ ਸ਼ਰਮਾ ਉਰਫ ਸੋਨੂ ਅਨਿਲ ਕੁਮਾਰ ਸੁਰਜੀਤ ਕੁਮਾਰ ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਉਰਫ ਸੋਨੀ ਸਤਨਾਮ ਸਿੰਘ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਉਰਫ ਗੋਪਾਲ ਸੈਣੀ ਮਲਕੀਤ ਸਿੰਘ ਅਮਾਨਤ ਖਾਂ ਤਰਨਤਾਰਨ ਵਜੋ ਹੋਈ ਹੈ ਥਾਣਾ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਨੰਬਰ 1 ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਮੁਲਜ਼ਮਾਂ ਤੋਂ 500 ਗ੍ਰਾਮ ਹੈਰੋਇਨ ਅਤੇ ਲੱਖਾਂ ਰੁਪਏ ਦੀ ਡਰੱਗ ਮਨੀ ਇੱਕ ਕਾਰ ਇੱਕ ਟਰੱਕ ਬਰਾਮਦ ਕੀਤਾ ਮਾਮਲੇ ਦੀ ਅਗਲੇਰੀ ਜਾਂਚ ਜਾਰੀ ਹੈ ਬਿਊਰੋ ਰਿਪੋਰਟ ਜਲੰਧਰ ਬ੍ਰਿਜ ਟੀਵੀ ਇਹ ਅੱਜ ਸੇ 2 ਹਫਤੇ ਪਹਿਲੇ 48 ਕਿਲੋ ਜੋ ਹੀਰੋਇਨ ਬਰਾਮਦ ਹੋਈ ਸੀ ਹੋਈ ਸੀ उसमें तीन लोग पकड़े गए गए थे और 21 लाख रुपए जो ट्रक मनी मिला था दो हफ्ते से उसी का फॉलोअप चल रहा, चल रहा था जिसमें फॉरवर्ड बैकवर्ड लिंकेजेस जो हैं वो कमिश्नर पुलिस की टीम ने स्पेशल टीम ने इनके लिंकेजेस निकाले हैं जिसमें चार व्यक्ति गिरफ्तार किए हैं जो कि ड्राइवर का, का काम करते थे बेसिकली इनका ट्रांसपोर्टेशन खुद की भी थी और ये एक जगह से दूसरी जगह हीरोइन के खेत लेके आते थे एक ट्रक बरामद हुआ है उसका एक हिडन केबिन है वो भी हमें वहाँ पर मिला और एक इनोवा बरामद हुई है जो ट्रक है वो तीन बार जीण के गया है पिछले डेढ़ साल में और तीन बार अलग अलग क्वान्टिटी के खेत लेके आया है पैसे लेके जाते थे और खेत लेके थे इनोवा जो है वो चार बार के गई है कश्मीर रजौरी से और चारों बार अलग अलग क्वान्टिटी की तीस पैंतीस तीस पैंतीस के जी हीरो रंग लेके आते थे और पैसे लेके लेक जाते थे इसकी जो बेसिक डिस्ट्रीब्यूशन होती थी वो आउट ऑफ पंजाब होती थी ज़्यादातर हरियाणा या दिल्ली से नंबर वन नंबर टू जो इनका मेन हैंडलर है वो होशियारपुर का रहने वाला है फॉरन में बैठा है उसका नाम विवेक विनोद उर्फ लकी है वो हैंडल करता था वो डायरेक्ट इन टच था दो लोगों के जिनका एक का नाम मल्कीत है और एक का मंजीत ये दो व्यक्ति वो हैं जो आज से दो तीन साल पहले एटीएस मुंबई ने पोर्ट, पोर्ट से पकड़े थे जो बहत्तर किलो हीरोइन जिप्सम में छुपी हुई आ, मुंबई एटीएस को बरामद हुई थी ये उन्होंने और ये तरन तारण मार्जा के रहने वाले हैं ये भी हमारे गिरफ्त में आए हैं ये डायरेक्ट इन टच जो थे वो आ, लकी और दोनों तुफ नकी के लिए फॉरम में बैठा है होशार और ये जो मलकीत और मंजीत हैं इनके पहली पांच वर्षे पहली बार थी लास्टली जो पैसे का लेन देन हवाला ऑपरेटर्स थे वो तीन अलग अलग ग्रुप आइडेंटिफाई हुए एक तो लुधियाने का ग्रुप है उसमें दो व्यक्ति नॉमिनेट कर लिए गए हैं एक जो है वो जे एंड के का ग्रुप है जम्मू के पास में एक डिस्मिस्ड चौधरी नाम का एक पीएसएफ का डिसमिस्ड मुलाजिम था उसको भी नॉमिनेट कर लिया गया है तीसरा एक रूही गुरु, सिंह नाम का व्यक्ति है जो कि अमृतसर का रहने वाला है और खास शहर का उसको गिरफ्तार किया गया ये भी हवाले का काम करता था जो पैसा यहाँ से फॉरन जाता था ज्यादातर जो पैसा रूट होता था वो दुबई रूट होता था दुबई से जहां जाना वहाँ जाता था और जो चौधरी है वो डायरेक्ट इन टच है सनी दे के सनी दे नोन स्मगलर है जो फॉरन में बैठा है अमृतसर का रहने वाला है अभी तक टोटल सात गाड़ियां हमें बरामद हो गई हैं जिसमें ट्रांसपोर्टेशन होती थी ड्रग्स की भी और पैसे की भी और एक करोड़ पांच लाख रुपया जो है वो ड्रग मनी अलग अलग डिनोमिनेशन का इनसे रिकवर ये सारा पाकिस्तान से हुआ।